कफिंग के लिए मोस्ट इफेक्टिव रेसिपी है जो कि आप इजीली बना सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए एक ऑरेंज। अब आपने इस ऑरेंज को स्लाइसिस में कट कर लेना है और बीच में जो इसका पल्प है उसको आपने निकाल देना है। अब आप इसको स्टोव पे रख दें, चूल्हे पर। इसको हीट अप करना है आपने। गैस ना होने की वजह से मैंने इलेक्ट्रिक स्टोव यूज किया है, आप चूल्हे पर भी कर सकते हैं। अब इसमें शामिल करेंगे हल्दी, काली मिर्च, नमक और थोड़ी सी दालचीनी या सिनेमन पाउडर। अब इसको अच्छी तरह से स्टेर करके इसको बॉयल आने तक उबालिए। बॉयल आने के बाद आपने चूल्हे को बंद कर देना है और इसमें आपने शामिल करना है 1 टीस्पून हनी का और इसको अच्छी तरह से हिला दें। ठंडा करने पर आप इसका 1 चम्मच 1 घंटे बाद यूज कीजिए। बहुत ही इफेक्टिव रेसिपी है और ये काम करती है।